नमस्कार दोस्तों, आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे नए यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज कुछ ऐसी होम रेमेडी लाई हूँ जिसके इस्तेमाल से आप अपने पुराने से पुरानी खांसी को जल्द से ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, खांसी मौसम बदलने के साथ साथ या ठंडियों के दिनों में ज़्यादातर आ जाती है। इससे हमारा गला सूखने लगता है और ज़्यादा खांसी आने लगती है और बार बार खांसी आने लगती है। दोस्तों, खांसी हमारे ज़्यादा दिन रह जाने के बाद से पुरानी हो जाती है, जल्द ठीक नहीं हो पाती। तो दोस्तों, आप अपने खांसी को दूर करना चाहते हैं तो इस होम रेमेडी को एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, इस रेमेडी को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बाजू में बने घंटी को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली हर ऐसी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचे और आप लोग आसानी से देख सकें। तो दोस्तों, इस रेमेडी को शुरू करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए हम यहाँ सिहुर के पत्ते ले लेंगे। तो दोस्तों, हम यहाँ सिहुर के पत्ते को धो लिए हैं ताकि इस पे जो धूल मिट्टी है वो साफ हो जाए। तो दोस्तों, इसे क्या करना है, अपने किचन में इसे अच्छे से पका लेनी है। तो दोस्तों, हमें इस तरह से इसे पका लेनी है और पका लेने के बाद से इसे इस तरह से इसे रगड़ते रगड़ते इस तरह से इसका रस हमें निकाल लेनी है कि रस हमें निकाल लेनी है। और इसमें दूसरी चीज़ हमें मिला लेना है, थोड़ी सी मात्रा में हमें इसमें नमक ले लेनी है और इसे अच्छे से मिला लेनी है। दोस्तों, इसे क्या करना है, पी लेना है। दोस्तों, इस बात के ध्यान रखना है, आप अपने बच्चों को पिला रहे हैं इसे आधे चम्मच की मात्रा में उसे पिलाएं, इससे ज़्यादा आपको नहीं पिलानी है। तो दोस्तों, इसके इस्तेमाल कर आप अपने पुराने से पुरानी खांसी को दूर भगा सकते हैं बिल्कुल आसानी से। दोस्तों, ये सिहुर के पत्ते अगल बगल में आसपास में मिल जाते हैं, बिल्कुल आसानी से मिल जाते हैं। दोस्तों, ये थी मेरी आज की जानकारी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में बने घंटी को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली हर ऐसी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचे और आप लोग आसानी से देख सकें। तो दोस्तों, मेरा वीडियो यहीं तक। तब मिलते हैं अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।